हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ जो हमारे साथ प्रॉब्लम हुई थी उस चीज़ का वो आपके साथ ना हो। तो इस वीडियो में बने रहिए और देखते रहिए हमारे साथ क्या हुआ था। हम आपको बताएंगे कि हमारे साथ क्या हुआ था। तो दोस्तों हमारे साथ हुआ था कुछ इस तरह से। हाँ, देख सकते हैं दोस्तों, आप देखिए इसके बगल में भी निशान है। ये दो निशान तो होते ही हैं, उसके साइड में भी थोड़ा एक निशान देखिए बना है, जो कि हमारी वाल की वजह से इसे और थोड़ा गहरा होना चाहिए था। तो हमें पिस्टन मिल नहीं रहा था। देखिए आपको दिखाता हूँ, ये देखिए ये जो वाल है वो उस पर टच हो रहा था अपने हेड पे। हेड जो अपना हेड है, इसका जो वाल था वो हमारे पिस्टन पे टचअप हो रहा था, जिसकी वजह से ये निशान बन गया था। तो हमें पिस्टन मिल नहीं रहा था, तो हमने क्या किया, लेथ वाले से इसे थोड़ा गहरा कर कर इसकी जो गहराई है उसको थोड़ा डेप्थ को बढ़ा दिया। तो ऐसे ही हमने इसे रिपेयर किया। आई होप गाइज आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। और मोर इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल को कि हमने एक प्लैटिना गाड़ी का हेड ब्लॉक खोला था, और इसके लिए हमने इसे बोर करने के लिए हमने 25 नंबर का पिस्टन मंगाया था, जो कि तो आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर। ये 25 नंबर का पिस्टन है जो कि हमने इसमें लगाया था बोर करने के। तो आप देख सकते हैं मार्किंग है इस पे, ये दोनों मार्किंग है। तो ये जो पिस्टन था वो बराबर ना होने की वजह से उसके देखिए बगल में आप देख सकते हैं और एक मार्किंग आई है। तो हमने जब इसे पूरी तरीके से फिट कर दिया था तब ये साउंड दे रहा था, टिक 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 करके, ऐसा मतलब आवाज़ कर रहा था, जो कि कहाँ लड़ा था ये समझ में नहीं आता हमको। हमने तो बराबर से इसे प्रॉपरली फिट किया था। तो हमने जब इसे खोल कर देखा तो हमें ये निशान दिखा। तो हमें इस बात का पता चला कि जो इसका पिस्टन है वो बराबर नहीं है, क्योंकि इसके पिस्टन में ऐसा होल होता है, थोड़ा गहरा होल होता है, गहराई में होल दिया रहता है जहाँ पे वाल बैठते हैं। तो इसमें वो नहीं दिया हुआ था, जिसकी वजह से जो हमारा पिस्टन पे वाल लग रहा था उसकी वजह से वो साउंड पैदा हो रही थी। तो मैं आपको भी दिखाता हूँ कि कौन सा वाल था, और देखिए कहाँ पे ये चीज़ लग रही थी, जो कि हमारे पिस्टन को देखिए आवाज़ करने पे मजबूर कर रही थी। तो सब्सक्राइब कीजिए और हमें कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके पूछ सकते हैं अगर आपको कोई भी डाउट हो या कुछ भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, गुड बाय। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।